दोस्तों ये गरीब लड़की दीवार पर कुछ लिख रही थी। एक आदमी आता है और उस छोटी बच्ची को काफी भला बुरा कहने लगता है, जिसके कारण ये लड़की रोने लगती है। तभी उसके पिताजी वहाँ पहुँच जाता है और उसे लेकर चला जाता है। उसके बाद उस लड़के के पिताजी लकड़ी की मदद से कुछ बनाने लगता है। क्या बना के रेडी करता है दोस्तों, उसे देखने से पहले जो भी इस वीडियो को देख रहा है, हे महादेव उसके जीवन में खुशियों से भर देना। और दोस्तों आप वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट में हर हर महादेव लिख देना। उसके बाद इस लड़के के पिताजी ने लकड़ी लेता है और इस तरह निशान लगा के काटने लगता है और कुछ इस तरह बनाने लगता है। फाइनली दोस्तों इस आदमी ने तो कमाल ही कर दिया, लिखने के लिए ब्लैक बोर्ड ही बना डाला और अपनी बेटी को दिखाता है, जिसे देखकर ये छोटी बच्ची काफी खुश हो जाती है।